वेलकम टू एमडीसी लर्निंग. सो स्टूडेंट, टुडेज वीडियो वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट एसवाई बीकॉम टॉपिक. सो वी वर ऑन अ सीरीज ऑफ सर्कुलेशन फ्लो ऑफ इनकम फ्रॉम वन सेक्टर टू अनदर सेक्टर, एंड दिस इज द लास्ट सीरीज एंड वी कैन से लास्ट पार्ट ऑफ अ कंसेप्ट, सर्कुलेशन फ्लो ऑफ इनकम फ्रॉम वन सेक्टर टू अनदर सेक्टर. वी हैव लर्न इन अ टू सेक्टर इकोनॉमी, थ्री सेक्टर इकोनॉमी, नाउ इट इज अ फोर सेक्टर इकोनॉमी. सो फर्स्ट बिफोर स्टार्ट द फोर सेक्टर मॉडल, लेट मी टेल यू सर्कुलेशन फ्लो ऑफ इनकम मीन्स वेन इनकम पासिस फ्रॉम वन सेक्टर टू अनदर सेक्टर. एंड वी ऑलरेडी कवर्ड द टू सेक्टर इकोनॉमी विथ सेविंग एंड विदाउट सेविंग. इन टू सेक्टर वी हैव लर्न दैट देर वॉज नो गवर्नमेंट इन्वॉल्वमेंट एंड नो इंटरनेशनल ट्रेड. द मनी वॉज पासिंग ओनली फ्रॉम हाउस होल्ड टू फर्म एंड फर्म टू हाउस होल्ड. एंड विथ सेविंग देर वॉज सेविंग एंड इन द नो सेविंग देर वॉज नो सेविंग. And then we have covered the concept three sector economy. In three sector economy, government involvement was there in a form of taxation and expenditure. Now we are going to talk about the concept that is a four sector model. So what is the difference in a four sector model from two and three? First of all, four sector model is a part of a open economy. So what are the assumption of a four sector model? So first of all, there are two sectors, household and firm. Then production take place by a firm, and household is the owner of factor of production, that is a land, labor, capital, entrepreneur. And whatever money household earn, he will not spend entire money to buy goods and services. Some money he is going to be what we call save in the bank, or we can say entire money he will not use to buy commodity from the own nation, he can buy from other nation also. Next, firms supply goods and services. Next, there are government intervention, government involvement will be there in a form of taxation and expenditure, and there is a international trade. So these are the assumption of four sector model. Now what is a four sector model? As we know very well, in a two sector model we have learned money passes from household to firm, firm to household. And two sector model without saving, there was no saving. Whatever household earned from firm, entire he is going to be spent. Then afterward we have learned two sector economy with saving. In that we have covered that whatever money household earned from firm, some amount of money he is going to be saved in the bank. Same firm, whatever money firm earn after selling goods and services, some amount is going to be invest in the market that create financial market. Then in a three sector economy we have learned that government government charges taxes from people, and they spend money on people in a form of expenditure. So the money get inject in a form of tax expenditure, and money get leakages in a form of taxation. Now four sector economy, what is the difference? इसमें क्या अलग पॉइंट है दैट वी आर गोइंग टू डू. सो फोर सेक्टर इकोनॉमी मीन्स एज वी नो ऑल डिस्पोजेबल इनकम ऑफ हाउस होल्ड. नाउ व्हाट इज डिस्पोजेबल इनकम? डिस्पोजेबल इनकम मीन्स आफ्टर पेइंग ऑल द टैक्सेस, वॉट एवर इनकम रिमेन विथ अस, दैट इज कॉल्ड डिस्पोजेबल इनकम. सो ऑल डिस्पोजेबल इनकम वॉट एवर हाउस होल्ड इज हैविंग, दे विल नॉट स्पेंड ऑन बाइंग डोमेस्टिक गुड्स एंड सर्विसेज, बट सम money they will spend on importing goods from other country also. It means whatever money household earned, that entire money he will not spend to purchase goods and services from domestic market, but some money he will spend to import goods and services from foreign market also. Next, so import is considered as a leakages in a system, क्योंकि हमारा पैसा कहाँ जा रहा है? बाहर जा रहा है. क्या बोले यहाँ पर? हाउस होल्ड जितने भी पैसे कमा रहे हैं उस उन सारे पैसों से वो सारी की सारी चीज़ें अपनी कंट्री से नहीं खरीदेगी, कुछ चीज़ें वो इंपोर्ट भी करेंगे. सो इंपोर्ट इज़ अ कंसिडर एज अ लीकेजेस इन अ सर्कुलेशन फ्लो ऑफ आर नेशन. हाउएवर ऑल द गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस बाय फर्म आर नॉट सोल्ड ओनली टू रेसिडेंट, बट इट कैन बी एक्सपोर्टेड इन एन ओपन इकोनॉमी ऑल्सो. सी फोर सेक्टर इकोनॉमी इज अ ओपन इकोनॉमी, देट इज अ इंटरनेशनल ट्रेड. सो ऑटोमेटिकली एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट विल बी देयर. सो यहाँ पर क्या बोला गया है कि वॉट एवर गुड्स एंड सर्विसेज फर्म प्रोड्यूस, ही विल नॉट सेल ऑल द गुड्स एंड सर्विसेज इन अ रेसिडेंट एंड इन अ होम कंट्री ओनली, बट ऑल्सो ही इज गोइंग टू एक्सपोर्ट सम परसेंटेज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज टू अदर नेशन ऑल्सो.
मतलब फर्म जो भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करता है वो सारे के सारे गुड्स एंड सर्विसेज सिर्फ अपनी ही कंट्री में नहीं बेचेगा, वो दूसरी कंट्री में भी सेल करने वाला है, दैट इज़ कॉल्ड एक्सपोर्ट। सो एक्सपोर्ट इज़ एन इंजेक्शन इन अ इकोनॉमी, इम्पोर्ट से हमारा पैसा बाहर जाता है, सो दैट इज़ कॉल्ड लीकेजेस इन सर्कुलेशन फ्लो, एंड एक्सपोर्ट से हमारी कंट्री में पैसा आता है, दैट इज़ कॉल्ड इंजेक्शन इन अ सर्कुलेशन फ्लो ऑफ द इनकम। नेक्स्ट वील अंडरस्टैंड विद द डायग्राम अगेन। सी डायग्राम एक्सप्लेनेशन यू कैन राइट इन योर ओन वर्ड। सो अगेन वील स्टार्ट विद द फर्स्ट पॉइंट, पॉइंट नंबर वन, हाउस होल्ड इज द ओनर ऑफ फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, दैट इज लैंड, लेबर, कैपिटल। सो हाउस होल्ड विल सेल ऑल द फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन टू फर्म, एंड ऑन बिहाफ ऑफ दैट फर्म विल गिव वॉट वी कॉल मनी टू द हाउस होल्ड इन अ फॉर्म ऑफ रेंट, रेंट, वेजेस एंड इंटरेस्ट। सो मनी पासिस फ्रॉम फर्म टू हाउस होल्ड। नाउ विद द हेल्प ऑफ फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन फर्म इज गोइंग टू प्रोड्यूस गुड्स एंड सर्विसेज, एंड आफ्टर प्रोडक्शन द फर्म इज गोइंग टू सेल गुड्स एंड सर्विसेज इन द मार्केट। नाउ हाउस होल्ड विल वॉट एवर मनी हाउस होल्ड अर्न फ्रॉम फर्म, हाउस होल्ड ने जितना भी पैसा फर्म से कमाया है उसमें से कुछ पैसा वो गुड्स एंड सर्विसेज परचेज करने के लिए यूज़ करेगा, सो अदर मनी ही विल सेव। नेक्स्ट इज वॉट एवर मनी फर्म विल अर्न, सम अमाउंट ही विल यूज़ फॉर द प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, एंड अदर मनी ही विल यूज़ फॉर फर्दर इन्वेस्टमेंट। सो ड्यू टू सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट विच मार्केट क्रिएटेड, फाइनेंशियल मार्केट। नाउ गवर्नमेंट, नाउ गवर्नमेंट इन्वॉल्वमेंट इज ऑल्सो देयर, गवर्नमेंट विल चार्ज टैक्सेस फ्रॉम हाउस होल्ड और फ्रॉम फर्म। वैन गवर्नमेंट चार्ज टैक्सेस फ्रॉम हाउस होल्ड दैट इज कॉल्ड इनकम टैक्स, दैट टाइम मनी फ्लो फ्रॉम हाउस होल्ड टू गवर्नमेंट। एंड वैन गवर्नमेंट चार्ज टैक्सेस ऑन फर्म दैट इज कॉल्ड कॉरपोरेट टैक्स, दैट टाइम टैक्सेस विल सॉरी मनी विल फ्लो फ्रॉम फर्म टू गवर्नमेंट। सो देर इज अ लीकेजेस इन अ सर्कुलेशन फ्लो। नेक्स्ट वॉट एवर मनी गवर्नमेंट अर्न from taxation, that money he is going to be used for welfare of people, that is called public expenditure. So when the money will use for the welfare of a public, that is called public expenditure, that time money flow from government to household. And when money used for the welfare of a economy, that is called infrastructure expenditure, that time money flow from government to corporate. So ye ho gaya yahan par, that taxation is consider leakages and expenditure is consider injection. So यहाँ तक हमने three sector में पढ़ा था। Now what is the new in this? अब यहाँ पर क्या बोला है, whenever household sell factor of production to firm he will earn some amount of money. जब भी household अपने factor of production firm को बेचेगा तो वो क्या कमाएगा, some amount of money. तो entire money वो अपने ही कंट्री से गुड्स खरीदने के लिए यूज़ नहीं करेगा, कुछ पैसे वो सेव भी करेगा, तो और कुछ पैसे से वो बाहर की कंट्री से भी चीज़ें खरीदेगा। सो व्हेन हाउस होल्ड स्पेंड मनी ऑन इम्पोर्ट, सो दैट क्रिएट एक्सपेंडिचर ऑन इम्पोर्ट, दैट इज़ कॉल्ड लीकेजेस इन सर्कुलेशन फ्लो, बिकॉज व्हेन वी इम्पोर्ट दैट टाइम मनी फ्लो फ्रॉम आर कंट्री टू अनदर कंट्री। नेक्स्ट whatever goods and services produced by firm, entire goods and services he is not going to sell in a resident country only, but he is going to sell some amount of goods and services in another country also, that is called export. So export is an injection in a circulation flow of money. So import is considered leakages and export is considered injection. So that because of import and export, what create foreign trade, that is called four sector model. So four sector model में नया point क्या add हुआ है कि there is a foreign trade take place and import and export also take place. जो भी firm कमाता है कुछ पैसे वो अपनी country से goods खरीदने में use करता है, कुछ पैसे वो save करता है, कुछ पैसों से वो बाहर की commodity import करता है, that is called four sector economy. Next, the economy will be equilibrium when import and export both are equal. So in a circulation flow of a national income, C plus I plus G plus X minus M, C means consumption, I means expenditure, G means government consumption expenditure, X means export and M means import. Thus the four sector economy generate income, it will create employment and
इट विल हेल्प टू ग्रो द इकोनॉमी. सो फोर सेक्टर इकोनॉमी कैसे काम करती है, मीन्स सेविंग इन्वेस्टमेंट टू सेविंग इक्वल टू इन्वेस्टमेंट, टैक्सेस इक्वल टू एक्सपेंडिचर एंड इम्पोर्ट इक्वल टू एक्सपोर्ट. सो फोर सेक्टर इकोनॉमी इन्वॉल्व एवरीथिंग. सो आई होप सो स्टूडेंट दिस वीडियो विल हेल्प यू टू क्लियर योर डाउट अबाउट द सीरीज ऑफ अ सर्कुलेशन फ्लो ऑफ अ इनकम. देर विल बी सेपरेट क्वेश्चन ऑन अ मॉड्यूल नंबर. The question can come like this: explain two sector model of a circulation flow of income, explain three sector model of a circulation flow of income, explain four sector model of circulation flow of income. So what you will do, first you will write meaning, after our assumption, after our diagram or explanation you can do in your own words. Best of luck, God bless you.